गाइस कैसे हैं आप लोग। आज हम खेलने जा रहे हैं GTA 3। इसमें देखते हैं कैसे ग्राफिक, आप देख सकते हैं कैसे मैप है। थोड़ी ही दिनों में हम GTA 4 की भी वीडियो डाल देंगे। एक फकीर हमसे पंगे ले रहा था, हमें चमकीली सी गाड़ी मिली, हमने इसको चुरा लिया। लेकिन गाड़ी चुराई और हम जा रहे हैं। देखो हमने चुरा गाड़ी का 2 मिनट में क्या हाल कर दिया। ये ब्लू कलर की दोनों एक ही तीन एक कंपनी जैसी कार थी। हम सीधा जा रहे हैं अपने घर पर। आपको हमारा अपना घर भी दिखाएंगे। ये देखिए हमें गलत रास्ते पे आ गए थे। मैंने मैप में देखा, घर हमें आगे दिखा रहा है। ये देखिए गाड़ी, देखिए हम नई कार मिली हमें यहाँ पर। ये हम थोड़ी दूर आ गए हैं। ये मॉडल नई कार है, हमने अभी अभी खरीदी है GTA 3 में। ये आगे शोरूम है। ये हमें पड़ी है 1 लाख रुपीज़ की सेकंड हैंड लिया। अभी हमारे पास इतना पैसा नहीं था, हमारे पास 1870 पैसे पड़े हैं अभी हमारे पास। ये कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, आप देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई दिखाई नहीं दे रहा है हमें। हर हम सीधा चलने लग जाते हैं। एक गाड़ी, हमारी गाड़ी सबसे बेस्ट है। गाइस आपको पता है कि इस गाड़ी कौन सी कंपनी की कार है तो हमें कमेंट में जरूर बताना। अरे हम सीधा जा रहे हैं, ये वैन दिखी हमें, हम जा रहे हैं। हमने गाड़ी रोकी, रिवर्स आ गए। हम रास्ता थोड़ा भटक गए थे ना, इधर से हमारे घर का रास्ता है। ये गली आ गई, हमने गली में गाड़ी चढ़ा दी। हम गाड़ी से उतरे क्योंकि हमारे घर आज हम सोने चलते हैं। हमने सोचा कि हमने सोए, अगला दिन नेक्स्ट डे सेव गेम कर लेते हैं। इतना गेम सेव हो गई। ये हमारी नई एक और कार है, हमने इसको रात को गैराज में रख ली थी। इस थोड़ी सही से रख देते क्योंकि हमारे पास 2 कार है। ये अंदर इसको पहले इसको हम अंदर डाल लेते हैं। ये वाली को हमारे पास 2 गाड़ी है, शायद आए। देखिएगा 1-2 गाड़ी नहीं आ रही है। इसमें मैसेज आ गया स्टोरेज फुल ऑफ गैराज का स्टोरेज फुल हो चुका है। और देखना गाइस, हमारी गाड़ी, मैंने सोने ही गया था, इसके बाद हमारी गाड़ी चोरी हो गई क्योंकि हमने गेट खोल दिया था। ये हमसे लौड़ा हमसे फाइटिंग ले रहा था। हमने इससे पैसा लिया थोड़ा बहुत और हम ऐसे ही चलते रहे। हम सबसे पंगे ले रहे थे। ये हमने इसको भी मारा, लेकिन ये फटीचे से एक बेसबॉल बैट ले रहा था। ये हम आगे टपे, ये हमने हेल्थ 100% कर ली, 96 थी। हमें थोड़ी ही दूर से एक कार दिख गई। वाह, हमारी लक्की किस्मत, हमें कार दिख गई है। ये हम आगे जा रहे हैं। हाँ, ये हम रुक गए। देखिए वो कार को हम कहीं और रखे हैं। ये हम नई गाड़ी लेने आए हैं क्योंकि ऐसी ये वही कंपनी की कार जो हमने हमारे उस पहले थी, वो गाड़ी अपने पीछे देखिए कटा रहा है। ये रास्ता हम देखने एक्सप्लोर कर रहे हैं GTA 3। गाड़ी आगे चलाते हुए ये हमने गाड़ी मोड़ी, हम सीधा जा रहे हैं। ये हमने ड्रिफ्ट मारी। ये हमने ये पेट्रोल पंप पे लिया। ये हमने सोचा कि पेट्रोल भरा है, लेकिन पेट्रोल भरा हुआ था और हम यहाँ से निकल चुके हैं। हम सीधा जा रहे हैं। हमने इसके ऊपर गाड़ी चढ़ाई और हमने सीधा गाड़ी भगाई, फिर मुड़ गए हम। बच गए ठुकने से, देखा बच गई। बस खत्म, खल्लास। भागो फट गई, भाग रहे। अरे भागो, ये हम इधर आए। अब देखना, अब हम ये दूसरा डे हमें बैट मिल चुका है। ये हमारी नई कार है और हम पीछे जा रहे हैं। ये हमारी गाड़ी पीछे आ रही है, हमने इसको सही करी। ये थोड़ी आगे कर दी, गेट बंद नहीं हो रहा। ये हमने जाके ठोक दी, बाद में रिपेयर कर लेंगे हम। हाँ, हमने लगा के पीछे कर देते हैं, बाद में रिपेयर करेंगे। अब हमने रिपेयर कर लिया। अब देखो हम क्या करने जा रहे हैं। हम सीधा भाग रहे हैं। अगर गाइस आपको पता है GTA 3 में हाउस कैसे खरीदते हैं, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। ये हमें गाड़ी जरूर अच्छी लगी, हम इसके पीछे जाने लग रहे हैं, लेकिन हम थक गए। हमारी फटके 4 हो गई क्योंकि गाड़ी बहुत दूर चली गई थी
अभी हम पीछा कर रहे थे। ये हमें एक गाड़ी मिल गई, लेकिन वो मिली नहीं, दूसरी मिली हमें। ये हम मुड़ गए इधर, हम इसको यहाँ तक लेते ले आए। वो तो नीचे पड़ी है, गाड़ी रखने की कोई जगह नहीं है। यहाँ पर चोरी भी हो सकती है, ध्यान से यहाँ पर रखनी होगी। इसका गेट बंद कर दिया। इसको हम गैराज में खड़ी कर देते हैं, फिर बाद में रिपेयर करेंगे। इसके आगे का बम्पर टूट चुका है। ये हम गैराज में आएगी, आगे आगे से फिर से ठुक गई, बंद कर दिया। और इतनी, और हम आगे तो हमने रिपेयर कर दी इस कार को। और हम यहाँ शाम हो गई थी, हम एक और नई गाड़ी लेने आए थे, लेकिन हमें ये वाली गाड़ी पसंद आ गई। हम इसके पीछे भागते रहे, लेकिन हमें यह गाड़ी नहीं मिली। इसलिए हमें फॉर्च्यूनर जैसी कार उठा के चले। हम सीधा जा रहे थे, हमारा घर आने वाला था। ये ठुकने से बचा दिएगा हमने, हम बड़े हैवी ड्राइवर हैं। इधर से हमारे साथ गाड़ी चोरी हो गई। रुको उतर के देखते हैं, नहीं गाड़ी तो है, क्योंकि कई बार गाड़ी उठा के ले जाते हैं। हम यहीं पर पार्क कर देते हैं। ये हमें एक फायर जैसी कार मिली, ये हमारी फेवरेट कार है। पिछली बार हमने चुराई थी तो चोरी हो गई थी, अब चोरी नहीं होने देंगे इसको। ओह, घर से हम थोड़ा आगे आ गए, मुड़ो अंदर चढ़ा। ठुकनी नहीं चाहिए हमारी फेवरेट कार। सारी गाड़ी है उधर, गैराज में नहीं रहेगी वो गाड़ी। हमने इस गाड़ी देखिए, वो गाड़ी हमने ऊपर चढ़ा दी है, लेकिन हमारी एक कार गायब हो चुकी है। वाई, तो लगता है कोई उठा के ले गया, क्योंकि उसके ऊपर से कोई छत ही नहीं थी। कोई भी चोरी करके ले गया होगा। अब हम आगे जा रहे हैं। ये हम इस यहाँ पर घूमते हुए भागते गए, क्योंकि हमें वो गाड़ी पसंद है। हम भागते हैं, लेकिन हमारा स्टेमिना खत्म हो गया। हमारी स्पीड स्लो हो गई, वो गाड़ी वाला भाग गया बकचोदी साला। कैसे आपको पता है कि इस बार दूसरे आइलैंड पे कैसे जाते, हमें कमेंट में बताइए, क्योंकि इसका एक पुल टूटा हुआ है। अगर ये आगे जाके ठीक हो जाएगा तो हम दूसरे आइलैंड पे जाकर न्यू हाउस खरीद सकते हैं। ये गाड़ी हमें पसंद है और हमने इसको चुरा लिया। हमने एक बंदा उड़ा दिया, बच गई। ये गाड़ी थोड़ी स्ट्रॉन्ग है। ये हमने मैप खोल के देखा कि हम कहाँ हैं। मैंने ड्रिफ्ट मारी। ओ भाई, ओ भाई भाई, जल्दी से क्रैच आ गई। ये खंबा टूट के गिरा, तेरी माँ का साइड आता नहीं, खड़ा खड़ा था आजा। ये हमने मैप खोल के देखा कि हम कहाँ हैं। हम सीधा जा रहे हैं। ये हम मुड़ गए। अब हम पूरी रेस देंगे, चलाएंगे। हम देखते जा रहे हैं कि हम कहीं गलत जगह तो नहीं जा रहे। हम जूम करके देख रहे हैं, हम यहाँ पर पहुँचने गए हैं। हमने फिर से मैप ऑन करा, इस गली में घुसा दी हमने। एक को तो मार ही दिया, एक भी स्टार की। अभी तक पुलिस लगी नहीं हमारे पीछे। एम्यूनेशन की शॉप पे से हमने सिर्फ एक पिस्टल ही खरीद रखी है। वहाँ पर कोई स्टॉक ही नहीं आया ना, दूसरे की AW में टैक्स। फिर अब अगली बार हम OG खरीदेंगे। एम्यूनेशन की शॉप में जा रहे हैं हम। पहले हमने पिस्टल खरीद रखी थी, लेकिन वहाँ पर स्टॉक ही नहीं था किसी और चीज़ का। पिस्टल लेके हम क्या करते। ये सारा भाई जो आगे से गाड़ी चला रहा है मुझे, सॉरी हम ही रहे चला रहे हैं। ये लिबर्टी सिटी का पुलिस स्टेशन है। लिबर्टी सिटी में पहले GTA 5 में भी ट्रैफिक लगता है, GTA 3 में भी लगता है ट्रैफिक। लिबर्टी सिटी का नाम ट्रैफिक सिटी होना चाहिए। ये हमारे देखो कैसे गाड़ी चलाते हैं हम। देखिए हम सीधा जा रहे हैं। ये हम यहाँ पर आ गए। अब गाइस देखना हम कहाँ पर आ चुके हैं। अब बताना कमेंट ये कौन सी जगह है। पिछली बार हमें यहाँ पर एक कार मिली थी, शायद इस बार भी मिल जाए। अरे पंगे ले, ये कार का ओनर था जब हमसे टकराया। अभी कार की मांग रहा था। मारो मारो, एक मारूंगा वाले, मारो मारो। हमें कार की मिल चुकी है। अगर एक कार ठुकी तो हमें रिपेयर करवा के लानी पड़ेगी। ठुक चुकी है, पहले हम इसको रिपेयर करवाना पड़ेगा, फिर देना पड़ेगा इनको, वरना हम ही रखेंगे कार। शेट, मिशन फेल हो चुका है। हम बाहर निकल, मिशन फेल तो भागो। ये हम वापस यस कर देते हैं, मिशन सेव हो जाएगा। वहीं से स्टार्ट करेंगे दोबारा मिशन।
ये हमने इस बार दूसरी कलर की कार आई है, हम इसको ले जाके जरूर रिपेयर कराएंगे। ये वाली तस्वीर लेके जा रही है खटारू के पीछे खड़ी है। यहाँ अब एयरपोर्ट साइड एयरपोर्ट नहीं है, एयरपोर्ट तो फ्लाइट उड़ती नहीं है। हमने यहाँ पर रिपेयर करवा ली है, इसका कलर भी हम चेंज करके ब्लू वाला करवा लिया हमने। देखिए कितनी बड़ी अच्छी लग रही है। अरे आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाना और नया जरूर आए अगर आपने इस पर ये पर खत्म करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो कैसे हैं आप लोग? Keep it real.